अस्सलाम वालेकुम। हेलो एवरीवन। लगता है आप सब खैरियत से होंगे। आपका स्वागत है शाहरुख आर्टिकल चैनल में। आज आज आप डेट है 29 डेट का लगाएंगे साइफ़र कोड का कोड है एथर का पैप। सबसे पहले लगेगा ए का लगेगा एक डॉट लगेगा। उसके बाद टी या टी का डैश लगेगा। उसके बाद एच का 4 डॉट 2 3 4 डॉट लग गया। उसके बाद ई है, ई का 1 डॉट लग गया। उसके बाद आर का डॉट डैश डॉट लग गया। इसके बाद एथर मुकम्मल हो गया। एक प्राइस आ गया आपको, टेलीकॉम वो लग चुका है आपका। गुड जॉब से हो। मुंह खोलिए, कितना खोल सकते हैं? बिल्कुल नहीं खुल रहा है। बोलिए, मत करो यार। बोलिए। कुछ नहीं होगा। ये डांट हिल रहा है। हिलने दो, मुंह खोलो। इसे नहीं हटा हटा रहे भैया, रुको तो। मुंह खोलो जल्दी। अब मुंह खोलो जल्दी। पानी पिलाओ बार बार। इंक्रीज हो गई है वो। माउथ ब्रेक की हेल्प से ये माउथ ओपनिंग करने जा रहे हैं। उसके बाद हम सर्जिकली इसको मुंह खोलेंगे। ओके।